हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल ब्यूटी इंडियन में आपका हार्दिक स्वागत है। हमारा आज का टॉपिक है सिर्फ 10 मिनट में कफ और खांसी से पाए छुटकारा। ये टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आपको कहना चाहूँगा कि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप हमारे लेटेस्ट वीडियोस देख सकें और हेल्थ से रिलेटेड सारी जानकारियाँ आपको घर बैठे उपलब्ध हो सकें। तो बातें हैं आज के टॉपिक के ऊपर, जो है सिर्फ 10 मिनट में कफ और खांसी से पाए छुटकारा। खांसी यूँ तो एक सामान्य बीमारी है, लेकिन यह तकलीफ़ बहुत देती है। इसे दूर करने के लिए बाज़ार में मिलने वाली दवाएं आपको चुनिंदा बना सकती हैं। इसीलिए आप कुछ कारगर घरेलू उपाय भी आजमा सकते हैं। खांसी किसी भी समय हो सकती है। वैसे तो सर्दी, खांसी, सिर दर्द, जुकाम जैसी कुछ बीमारियां होती हैं जिनके इलाज के लिए हम चिकित्सक के पास जाने से बचते हैं। खांसी की समस्या होने पर आप सुकून से कोई काम नहीं कर सकते हैं। खांसी किसी भी वजह से हो सकती है। बदलता मौसम, ठंडा गर्म खा या पी लेना, या फिर धूल या किसी अन्य चीज़ से एलर्जी के कारण। सूखी खांसी होने पर ज़्यादा तकलीफ होती है। आइए हम आपको खांसी से बचने के कुछ उपायों के बारे में बताते हैं। खांसी का इलाज। खांसी चाहे जैसी भी हो, सूखी हो, तरल हो, बलगम वाली हो या फिर तेज दवाओं के सेवन के कारण छाती पर कफ जम गया हो, तो अपनाने चाहिए ये घरेलू नुस्खे, जो बिल्कुल ही सुरक्षित हैं और इन परिस्थितियों से आराम मिलता है। सूखी और तरल खांसी। भुनी हुई फिटकरी 10 ग्राम और देशी खांड 100 ग्राम दोनों को बारीक पीसकर आपस में मिला लें और बराबर मात्रा में 14 पुड़िया बना लें। सूखी खांसी में 125 ग्राम दूध के साथ एक पुड़िया नित्य सोते समय लें। गीली खांसी में 125 ग्राम गर्म पानी के साथ एक पुड़िया नित्य सोते समय लें। पुरानी खांसी। पुरानी खांसी के लिए फिटकरी का फूला। फिटकरी को पीसकर लोहे की कढ़ाई में या तवे पर रखकर आग पर चढ़ा दें। फूलकर पानी हो जाएगी। जब सब फिटकरी पानी होकर नीचे की तरफ से खुश्क होने लगे, तब उसी समय आंच तनिक कम करके किसी छुरी आदि से उल्टा दें। अब फिर दोबारा आंच थोड़ी तेज करें ताकि इस तरफ भी नीचे से खुश्क होने लगे। फिर इस खुश्क फूली हुई फिटकरी का चूर्ण बनाकर रख लें। इस तरह फिटकरी का कई रोगों में सफलतापूर्वक बिना किसी हानि के व्यवहार में लाई जा सकती है। विशेष, इससे पुरानी खांसी 2 सप्ताह के अंदर दूर हो जाती है। साधारण दमा भी दूर हो जाता है। गर्मियों की खांसी के लिए विशेष लाभप्रद है। बिल्कुल हानि रहित सफल प्रयोग है। ब्रोंकाइटिस व गले की खराश और गला बैठना आदि रोगों के लिए अन्य प्रयोग। काली मिर्च और मिश्री बराबर वजन लेकर पीस लें। इसमें इतना देसी घी मिलाएं कि गोली सी बन जाए। झरबेरी के बेर बराबर गोलियां बना लें। एक एक गोली में दिन में 4 बार चूसने से हर प्रकार की सूखी या तरल खांसी दूर होती है। पहली गोली चूसने से ही लाभ प्रतीत होता है। खांसी के अतिरिक्त ब्रोंकाइटिस व गले की खराश और गला बैठना आदि रोगों में भी लाभदायक होता है। काली मिर्च बहुत बारीक पीसी हुई हो, 4 गुना गुड़ मिलाकर आधा आधा ग्राम की गोलियां बना लें। दिन में 3-4 गोलियां चूसने से हर प्रकार की खांसी दूर होती है। यदि यह भी संभव ना हो तो मुनक्का के बीज निकालकर इसमें काली मिर्च रखकर चबाएं और मुख में रखकर सो जाएं। 5-7 दिन में खांसी में आराम आ जाएगा। सहायक उपचार। प्रातः स्नान के समय शरीर पर पानी डालने से पूर्व कुछ सरसों के तेल की बूंदें हथेली पर रखकर एक बूंद उंगली से एक नथुने से और दूसरी नथुने से सूंघने से खुश्की से होने वाला सिर दर्द ठीक होता है। इस क्रिया से जोर की आवाज़ के साथ उठने वाली सूखी खांसी में यशातीत आराम मिलता है। गुदा पर दिन में 3-4 बार सरसों का तेल चुपड़ने से हर प्रकार की खांसी दूर होती है। विशेषकर छोटे बच्चों की खांसी में विशेषकर लाभ होता है। तरल या बलगम खांसी, दमा वाली खांसी। अदरक का रस। अदरक पीसकर कपड़े में रखकर निचोड़कर और छान लें और शहद बराबर मात्रा में मिलाकर
एक एक चम्मच की मात्रा से मामूली गर्म करके दिन में 3-4 बार चाटने से 3-4 दिन में ही कफ खांसी ठीक हो जाती है। बच्चों को सर्दी खांसी में इस मिश्रण की 1-2 उंगली में जितना आ जाए दिन में 2-3 बार चटाना ही पर्याप्त होता है। 2-3 दिन में ही आराम आ जाएगा। विशेष नज़ला जुकाम में यह प्रयोग एक अचंभे से कम नहीं है। बुढ़ापे या कमजोरी से दमा उठता है तो इसे जरा गर्म करके लें। 8 दिन पीने से दमा खांसी मिटती है। श्वास प्रणाली के रोगों के अतिरिक्त अंडकोश के वात अंडकोश फूल जाता है और उदर के रोग भी अच्छे होते हैं। अरुचि मिटकर भूख लगती है। गला बैठ जाने पर इसे तनिक गर्म करके दिन में 2 बार लें और पिलाने से बंद गला और जुकाम ठीक हो जाता है। सर्दियों के मौसम में इसका सेवन विशेष उपयोगी है। परहेज जुकाम खांसी में दही, केला, चावल, ठंडे और तले पदार्थ ना लें। रात को खांसी चलना, एक भेड़े के छिलके का टुकड़ा अथवा छिले हुए अदरक का टुकड़ा सोते समय मुख में रखकर चूसते रहने से बलगम आसानी से निकल जाता है। सूखी खांसी, कुप्र दमा मिटता है और खांसी की गुदगुदी बंद होकर नींद आ जाती है। यदि ये प्रयोग ना कर पाए तो दूसरा विकल्प है सूखी खांसी में पान के सादे पत्ते में 1 ग्राम अजवाइन रखकर चबा चबा कर रस निगलने से सूखी खांसी मिटती है। केवल अजवाइन 1-2 ग्राम खाकर ऊपर से गर्म पानी पीकर सो जाने से सूखी खांसी और दमा और श्वास रोग में शीघ्र लाभ होता है। फेफड़ों के रोगों में अजवाइन का प्रयोग करने से कफ की उत्पत्ति कम होती है। अजवाइन का सेवन कफ नष्ट करके फेफड़े मजबूत करता है और छाती के दर्द में भी लाभ पहुंचता है। कफ विकार, बलगम आसानी से निकालने के लिए बहेड़े की छाल का टुकड़ा मुख में रखकर चूसते रहने से खांसी मिटती है और कफ आसानी से निकल जाता है। खांसी की गुदगुदी बंद होकर नींद आती है। तो देखा दोस्तों, कैसे आप इन घरेलू नुस्खों को अपनाकर सिर्फ 10 मिनट में अपनी कफ और खांसी से छुटकारा पा सकते हैं। अगर आप हमारी दी गई जानकारी से संतुष्ट हैं तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। आपके लाइक और शेयर करने से उन लोगों के पास भी ये जानकारी पहुंचेगी जिसकी इन्हें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। फिर मिलेंगे दोस्तों नए टॉपिक के साथ। बाय बाय।